रेगिस्तान के बीच एक अकेला पेड़ था। उस पर दो चिड़िया रहती थी, सूरी और परी। धूप तेज होती, हवा गर्म चलती, फिर भी वो एक दूसरे का साथ कभी नहीं छोड़ती थी। एक दिन आंधी आई, पेड़ झुक गया, पर दोनों चिड़िया अपने परों से एक दूसरे को संभलती रही। आंधी रुकने के बाद पेड़ सीधा खड़ा था और सूरी परी की दोस्ती और भी मजबूत हो चुकी थी।